So let's begin the class today. That's lecture 5. So today we are going to talk about transformation. Of components of a tensor. From one coordinate system to other. Okay? So, and we will restrict ourselves to Cartesian coordinate system, जिसमें कि उसका जो basis होता है orthonormal होता है. We will restrict ourselves to Cartesian coordinate system. So this means orthonormal basis. तो उस केस में dual basis और original basis दोनों सेम हो जाता है. All right. So think of two coordinate system. एक है E1, E2, E3. और दूसरा है E1 टिल्डा, E2 टिल्डा एंड E3 टिल्डा. ओके, एंड सपोज देयर इज अ वेक्टर V जिसको हम लोग दोनों कोऑर्डिनेट सिस्टम में लिखना चाहते हैं. लाइकवाइज यू कैन आल्सो हैव अ टेंसर, फॉर एग्जांपल A. Which you like to write in both the coordinate system. So V को जैसे हम लोग लिख पाएंगे VIEI, isn't it? Or V tilde I E tilde I, correct? तो यहाँ जो VI without tilde है, they are the components of vector V. इन दी ब्लैक कोऑर्डिनेट सिस्टम. सो इसी कारण से जब वी का हम लोग रिप्रेजेंटेशन लिखते हैं, लेट अस से इन E1, E2, E3 कोऑर्डिनेट सिस्टम, तो हमें ये तीन नंबर्स मिलते हैं V1, V2, V3. और वही चीज जब हम लोग टिल्डा कोऑर्डिनेट सिस्टम में करते हैं ऑफ द सेम वेक्टर V, then we get again three numbers, but they are V1 tilde, V2 tilde and V3 tilde. Okay? And the question is, how are these two numbers related to each other? So that's, by that we mean transformation of components from one coordinate system to the other coordinate system. So this is for vectors. You can likewise think for a second order tensor. So if there is a tensor A, you can write it as either Aij Ei tensor product Ej, or you could also write it as A tilde Ij Ei tilde tensor product Ej tilde. Okay, so how are these numbers related to each other? The matrix form, how are the two matrices related to each other? So let us try to explore that today. So since we are confined to bases which are orthonormal, okay,
एंड फर्दर मोर सपोज दैट, सो अगेन आई एम ड्रॉइंग द कोऑर्डिनेट सिस्टम द बेसिस, सो इट इज ई वन ई टू ई थ्री and think of a transformation that brings e1 e2 e3 to e1 tilde e2 tilde and e3 tilde. Okay, and this could itself be a linear transformation. Aur ye dekho ye tino jo hai, this is one orthonormal triad. Orthonormal triad to another orthonormal triad. And it turns out there's a unique linear transformation which will relate these two orthonormal triad. And that is called, let us call that as this big R. Okay? So what this tells us is that big R EI is then equal to EI tilde. E1 goes to E1 tilde, E2 goes to E2 tilde, and E3 goes to E3 tilde. And that transformation is through this big R. Okay? Let us try to see what will be the property of this big R. So for example, having seen this, I mean, we know that EI tilde dot product EJ tilde, that's delta IJ, right? Now, if you use this formula here, what we get is R into EI dot product R into EJ. It should be delta IJ. Now, what is R into EI? Well, before discussing that, you can do one more trick here. So, suppose think of this as a vector b and bring this big R on the other side, then what do you get? We have that EI dot with R transpose big R into EJ, that's equal to delta IJ. Isn't it? So let me box this. Excuse me, sir. This yes. Operation we can do only for orthonormal tensor. Which operation? This R transpose R thing. No, you can do it for any लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन. कोई भी अगर लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन बिग आर है, अगर उसको दूसरे साइड में ले जाते हैं तो ट्रांसपोज बन जाता है. वो तो हमेशा कर सकते हैं, यही तो ट्रांसपोज का प्रॉपर्टी है. यस सर. सर व्हाइल आई वाज गोइंग थ्रू दिस द एग्जांपल प्रॉब्लम्स, सो मतलब वहां पे दो चीजें थी कि पहला जो सिमेट्रिक के लिए हम लोग करते हैं कि ए एक्स डॉट वाई इक्वल टू एक्स एक्स ए वाई, देन ऑर्थोनॉर्मल के लिए करते हैं कि ए एक्स वाई इक्वल टू एक्स वाई ट्रांस एक्स ए ट्रांसपोज वाई. तो ऐसा ही आपने यहाँ पे किया है. आई थिंक सो. आई मे बी रॉन्ग. एक्स देखो, सबसे जो जनरल फॉर्मूला है, अगर हमारे पास जो कि आई थिंक मैंने किया भी था पिछले क्लास में, सो इफ यू हैव ए इनटू लिटिल ए डॉट बी, then you could write this as little a dot a transpose b. ये हम लोगों ने प्रूव भी किया है, एंड दिस होल्ड्स फॉर एनी a. ये जरूरी नहीं है कि सिमेट्रिक हो या एंटी सिमेट्रिक हो या ऑर्थोनॉर्मल है,
किसी भी ए के लिए, किसी भी जनरल ए के लिए ये होल्ड करता है, ये डेफिनेशन है, ट्रांसपोज का डेफिनेशन है ये। तो इसका कोई प्रूफ नहीं है, ये डेफिनेशन है ट्रांसपोज का। और अगर ए सिमेट्रिक होगा, अगर सिमेट्रिक होगा तो ये जो है ए डॉट बिग ए बी बन जाता है। यस सर, ए ट्रांसपोज इक्वल टू ए हो जाएगा। सर मैं एक्चुअली कंफ्यूज हो गया इसलिए क्योंकि वहां पे लिखा हुआ था इफ इफ ए इज अ सिमेट्रिक, ए इज ऑर्थो नॉर्मल टेंसर, दैट्स व्हाई आई कंफ्यूज। हाँ इट्स नहीं, ओके वो सर, आई उसका विल। मतलब ये कहना चाह रहा है कि ए सिमेट्रिक नहीं है इसलिए ए ट्रांसपोज ही रहने देंगे, बस वो ये बोलना चाह रहा था। ओके एनीवे, सो ओके सर, लेट continue with this proof here. So I want to explore what this big R is. So एक तो सबसे पहला यहाँ देखो ये identity मिल रहा है कि EI dot big R transpose big R into EJ, that's equal to delta IJ. तो ये इसको देख के क्या लगता है, क्या कह सकते हैं हम लोग? ये आर ट्रांसपोज आर जो है ये किस टाइप का, सपोज को इस आर ट्रांसपोज आर को हम लोग सी बोलते हैं, सो दिस मीन्स ई आई डॉट सी ई जे दैट्स इक्वल टू डेल्टा आई जे। और अगर हम लोग जे इक्वल टू वन डाल दें तो ये हो रहा है ई आई डॉट सी ई वन, या जे इक्वल टू आई ही डाल दो। वेल आई इसको कर नहीं सकते हैं, मान लो आई और जे दोनों वन वन कर देते हैं, आई वन और जे भी वन, सो दिस इज डेल्टा वन वन व्हिच इज वन, राइट? आई और जे अगर दोनों वन हो गया तो इसी तरह से आई इक्वल टू टू डाले हुए तो भी ये आएगा कि ई टू डॉट सी ई टू इज इक्वल टू वन, ई थ्री डॉट सी ई थ्री इज इक्वल टू वन, और बाकी दोनों अलग अलग करोगे तो वो जीरो आ रहा है। तो इससे जो है हम लोग ये प्रूफ कर सकते हैं एक्चुअली कि सी जो है ना, सी इज एक्चुअली एन आइडेंटिटी टेंसर। कैन यू प्रूव इट दैट सी विल बी एन आइडेंटिटी टेंसर? देखो ये भी हम लोग आसानी से प्रूफ कर सकते हैं, लेट मी ट्राई टू प्रूव दिस। तो किसी भी टेंसर सी के लिए, सेकेंड ऑर्डर टेंसर सी के लिए, अगर हम लोग इसको लिखते हैं सी इक्वल टू सी आई जे ई आई टेंसर प्रोडक्ट ई जे, एंड इफ यू वांट टू एक्सट्रैक्ट दिस नंबर सी आई जे, सो द क्वेश्चन इज हाउ टू एक्सट्रैक्ट द कोफिशियंट। Then I'll just give you a formula. It turns out you can write Cij equal to this tensor C times Ej and dot with Ei. इस formula से हम लोग component of tensor along ई आई टेंसर प्रोडक्ट ई जे जो है, जैसे तो किसी भी वेक्टर वी के लिए हम लोग क्या बोलते हैं, किसी वेक्टर वी के लिए वी आई इज इक्वल टू वी डॉट ई आई। इसका क्या मतलब है कि अगर हम लोग वी को ई आई से डॉट करते हैं तो हमें वी का कॉम्पोनेंट ई आई के अलॉन्ग दे देता है। उसी तरह से यहाँ पे इस फॉर्मूला का मतलब है कि अगर C को EJ से डॉट करके, EJ से मल्टीप्लाई करके फिर E2 से डॉट करें तो वो हमें CIJ देता है, विच इज द कॉम्पोनेंट ऑफ C। अलॉन्ग EI टेंसर प्रोडक्ट EJ, सो इस बेसिस के अलॉन्ग में उसका कॉम्पोनेंट दे देता है। यहां पर ये जो है कॉम्पोनेंट ऑफ वी अलोंग ई आई है, एंड यू नो दैट दिस ऑल दिस थिंग होल्ड्स ओनली फॉर कार्टेशियन बेसिस,
या ऑर्थोनॉर्मल बेसिस के लिए ही है, ठीक है। लेट अस ट्राई टू प्रूव दिस थिंग फॉर द सेकेंड ऑर्डर टेंसर। सो सपोज करो सी जो है हमारा, उसको हम लिखते हैं सी एम एन ई एम टेंसर प्रोडक्ट ई एन, इस तरह से लिखते हैं। देन व्हाट विल बी सी इनटू ई जे डॉट विथ ई आई। सो पुट द फॉर्मूला फॉर सी, सो दैट मीन्स सी एम एन ई एम टेंसर प्रोडक्ट ई एन मल्टीप्लाइड विथ ई जे and then the whole thing has to be dotted with ei. But you know how this second order tensor acts on a vector, so in dono ko dot karna rehta hai, isse kya milega, c m n e m delta n j, correct, aur fir isko dot karna hai hame ei se, to yahan par ye dono dot hoga। तो ये दे दिया सी एम एन डेल्टा एम आई डेल्टा एन जे विच इज नथिंग बट सी आई जे। ओके, सो यहां से हम लोगों ने ये प्रूव कर दिया कि ये करने से हमें सी आई जे निकल के मिल जाता। नाउ हैव अ लुक एट दिस थिंग ओवर हियर, ये चीज जो यहां पर है इसको हम एक्सप्लोर करते हैं। So that is telling me that C into EJ dot EI is delta IJ, but this is also equal to CIJ. So CIJ is equal to delta IJ. So what C is this then? So C is equal to delta IJ EI tensor product EJ, which is nothing but the identity tensor. Okay, this you could also write this as EI tensor product EI. So that's your identity tensor. So what we have proved with this simple manipulation here, agar ek orthonormal basis ko dusre orthonormal basis mein transform kiya ja raha ho, to jo bhi transformation big R hai, uska property ye hoga ki big R transpose big R will be identity. Okay, so what we have proved is that big R transpose big R is identity. और ये किसमें किसके लिए होल्ड करता है ये? So this holds for orthogonal tensor जिसका डिटर्मिनेंट जो है, डिटरमिनेंट क्या होता है, प्लस माइनस वन होता है। बट यहां पर हम लोग ऐसे ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं जो कि राइट हैंडेड को राइट हैंडेड में ही ले जा रहा है। सो आर राइट हैंडेड सिस्टम को राइट हैंडेड सिस्टम में ही ले जा रहा है। सो दिस कैन ओनली हैपन थ्रू रोटेशन टेंसर या ऑर्थो नॉर्मल टेंसर के थ्रू होता है, जिसका डिटर्मिनेंट जो है प्लस वन हो। सो हियर आर टेक्स राइट हैंडेड सिस्टम टू राइट हैंडेड सिस्टम, दैट मीन्स डिटर्मिनेंट ऑफ आर शुड बी इक्वल टू प्लस वन। Do you know why it is plus one? अगर वो राइट हैंडेड से राइट हैंडेड में जा रहा है तो will you be able to prove it? क्या लगता है तुम्हें, प्रूव कर पाओगे? Anyone? Think about it. कैसे प्रूव करे कि ये अगर राइट हैंडेड से राइट हैंडेड में जा रहा है तो उसका डिटर्मिनेंट वन ही होगा? Just think about it, okay? So anyway, so we have found out that वो जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो
रोटेशन टेंसर है. रोटेशन टेंसर इज एन ऑर्थोगोनल टेंसर फॉर डिटरमिनेंट वन. सो दिस बिकम्स योर रोटेशन टेंसर. और अगर ऑर्थोगोनल टेंसर जिसका डिटरमिनेंट माइनस वन होता है उसको बोलते हैं रिफ्लेक्शन टेंसर. सो वो जो माइनस वन वाला होता है वो एक्चुअली में रिफ्लेक्ट करता है. जो फिजिकल रिफ्लेक्शन होता है ना, जैसे रिफ्लेक्शन अबाउट ए प्लेन कहते हैं, तो वो चीज वो करता है. और अगर ये प्लस वन रहता तो वो एक्चुअल फिजिकल जो रोटेशन होता है वो करता है ये. ओके, सो एनीवे लेट अस सी व्हाट वी वर डूइंग एक्चुअली. सो हमारा गोल क्या था? हाँ, हम लोग जो है रिलेट करना चाह रहे थे. जो जैसे वेक्टर्स है, वेक्टर्स के दोनों कंपोनेंट्स को रिलेट करना चाह रहे हैं यहाँ पर. सो लेट अस गेट बैक टू दैट. सो हम लोगों ने ये तो देखा ही था कि v टिल्डा i दैट इज इक्वल टू v डॉट क्योंकि कोई भी थ्री तीन वेक्टर को ले लो, अगर वो राइट हैंडेड है उसको अगर तुम मिरर में देखोगे तो वो लेफ्ट हैंडेड बन जाता है. इसंट इट? तो वही यहाँ पे हो रहा है. वो लेफ्ट हैंडेड इसलिए बन गया क्योंकि वो रिफ्लेक्शन कर रहा है. ओके, सो हाउ डू आई रिलेट वी आई टिल्डा विद वी आई? सो दिस इज फॉर वी आई टिल्डा एंड फॉर वी आई इट इज वी डॉट ई आई. सो कैन वी रिलेट दीज टू? कैसे करेंगे इसको रिलेट? डस एनीवन हैव एनी आइडिया कैसे कर सकते हैं? मे बी ट्राई दिस थिंग, कम बैक हियर and write this as v dot r into ei. Can you write this? अब ये देखो, ये सोचना पड़ा कि कैसे करेंगे इसको. मैथमेटिक्स में ये सोचना पड़ता है. सो दिस इज v डॉट आर ई आई और v को हम लोग फिर लिखते हैं v j e j. ओके, डॉट आर ई आई, जिसको हम लोग ये भी ले सकते हैं वी जे इंटू आर ई आई डॉट ई जे. करेक्ट? देखो यहां पे डॉट प्रोडक्ट है. बट व्हाट इज दिस थिंग ओवर हियर? व्हाट इज आर ई आई डॉट ई जे? वो क्या देता है हमें? आर आई जे. बी केयरफुल, हैव अ लुक एट दिस फॉर्मूला को सी. सो सी आई जे चाहिए था, तो सी आई जे जो है वो सी ई जे डॉट ई आई है. और यहां पे हमारे पास है आर ई आई डॉट ई जे, तो ये क्या होगा? दिस इज आर जे आई. ओके, हाँ, सो दिस इज आर जे आई इंटू वी जे, ये मिल रहा है. तो बेसिकली, सो दिस इज फाइनली द रिलेशन दैट वी आई टिल्डा इज इक्वल टू आर, सॉरी, आर जे आई into vj. So this is the relation. और इसको हम लोग चाहे तो मैट्रिक्स
वेक्टर मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में भी लिख सकते हैं. तो सी दिस इज ऑल्सो इक्वल टू वी आई टिल्डा इज इक्वल टू आर ट्रांसपोज आई जे वी जे. तो अगर हम लोग उसको कॉम्पैक्ट करके लिखें तो वो हो गया वी वन टिल्डा वी टू टिल्डा वी थ्री टिल्डा. सो दिस इज इक्वल टू दैट रोटेशन ट्रांसपोज इंटू वी वन वी टू वी थ्री. ओके, और यहां पर दिस इज इन ई वन ई टू ई थ्री कोऑर्डिनेट सिस्टम. दिस इज द रोटेशन मैट्रिक्स ऑल्सो रिटन इन ई वन ई टू ई थ्री कोऑर्डिनेट सिस्टम. एंड दिस इज द वी मैट्रिक्स रिटन इन ई वन टिल्डा ई टू टिल्डा ई थ्री टिल्डा कोऑर्डिनेट सिस्टम. ओके, सो दिस इज हाउ यू रिलेट द टू कॉम्पोनेंट्स फॉर अ वेक्टर. और ये उसका इंडिशियल नोटेशन है, जो भी चाहो तुम वो ले सकते हो, चाहे लोग ये वाला लें या ये वाला लें. ओके, लेट अस सी हाउ दिस इज गोइंग टू वर्क फॉर सेकेंड ऑर्डर टेंसर. सो सेकेंड ऑर्डर टेंसर में भी सपोज करो हम लोग सी का करना चाहते हैं. सो सी टिल्डा आई जे दैट इज व्हाट अगेन फ्रॉम द फॉर्मूला दिस इज इक्वल टू सी ई जे टिल्डा डॉट विथ ई आई टिल्डा. ओके, सो सी ई जे टिल्डा डॉट विथ ई आई टिल्डा. ठीक है, और ये देखो इसका क्या मतलब भी क्या है, ये देख लो, ये C into EJ tilde dot with EI tilde. अगर हम लोग मैट्रिक्स के टर्म्स में, एनीवे लेट मी फर्स्ट डू इट, फिर हम लोग उसके बारे में सोचेंगे मैट्रिक्स के टर्म में क्या होता है. तो ये जो है हमें फिर से रिलेट करना है, तो इसको हम लोग क्या करेंगे अब. Of course, one of the thing is that we substitute EJ tilde with R into EJ. एक वो तो करना है. सो मे बी लेट अस डू दैट एंड सी व्हाट वी गेट. सो दिस इज गोइंग टू बी सी इनटू आर इनटू ई जे डॉटेड विथ आर ई आई. ओके, व्हाट मोर कैन बी डन, एनी आइडिया, और क्या कर सकते हैं. आर ई जे और आर ई आई को उनके डेफिनेशन नोटेशन में लिख देंगे, कंपोनेंट फॉर्म में लिखें. अच्छा, हाँ वो भी कर सकते हैं हम लोग, बट वो डू वी नो व्हाट इज दिस इन द कंपोनेंट फॉर्म. आर ई जे आर M J E M और R E I V D R N I E M. बट वो तुम कैसे बोल रहे हो सर, मतलब जब भी कोई टेंसर किसी एक बेसिस वेक्टर किसी एक उस पे यूनिट वेक्टर पे वर्क करेगा तो इस टाइप से ट्रांसफॉर्म कर देता है, मतलब उसके पहले जो कॉलम्स होंगे वट यू आर सेइंग इज करेक्ट, बट हम लोगों ने अभी तक इसको सीखा नहीं क्लास में. सो लेट मी जस्ट शो दैट. सो बेसिकली वी ऑल नो दैट ई आई टिल्डा इज बिग आर इंटू ई आई, है ना. नाउ यू सी दिस इज अ टेंसर इक्वेशन, दिस इज अ टेंसर इक्वेशन. So by that I mean this is going to hold in any coordinate system. देखो इसमें लेफ्ट हैंड साइड में भी एक टेंसर है, राइट हैंड साइड में भी टेंसर्स हैं.
इसमें सब कुछ टेंसर है, तो ये जो इक्वेशन है हम लोग इसको किसी भी कोऑर्डिनेट सिस्टम में लिख सकते हैं। सो अगर हम लोग इस इक्वेशन को E1, E2, E3 कोऑर्डिनेट सिस्टम में लिखते हैं तो देखते हैं क्या मिलता है, ठीक है। सो आई जस्ट मेक दैट रिमार्क हियर, सो यू नो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, दिस इज अ टेंसर इक्वेशन, which holds in any coordinate system. Let us write it in E1, E2, E3 coordinate system. So, इसका मतलब है कि हमें इस टेंसर इक्वेशन में जो भी क्वांटिटीज है सबों को E1, E2, E3 में लिखना पड़ेगा, सबों को। सो अगर मान लो I इक्वल टू 1 लेते हैं तो E1 टिल्डा इसको भी हमें E1, E2, E3 में लिखना है, और जो रोटेशन टेंसर है इसको भी हमें E1, E2, E3 में लिखना है, एंड फाइनली जो यहाँ पर E1 है उसको भी हमें E1, E2, E3 में लिखना है। देखो इस चीज को हम लोग E1 टिल्डा, E2 टिल्डा, E3 टिल्डा में भी लिख सकते थे, बट अभी हम लोग जो है इसको इसमें लिख रहे हैं। यू आर फ्री टू राइट इट इन एनी कोऑर्डिनेट सिस्टम, ऑलराइट। तो अगर हम लोग यहाँ पे इसको ऐसे लिखते हैं तो E1 टिल्डा का यहाँ पर 3 कंपोनेंट आएगा, हम लोग बोल सकते हैं E1 टिल्डा कॉमा 1, E1 टिल्डा कॉमा 2, E1 टिल्डा कॉमा 3। देखो इसके नीचे में ना वो अंडरलाइन नहीं लगा हुआ है, इसका मतलब है कि ये स्केलर है, नीचे में अंडरलाइन रहेगा तभी वो वेक्टर बनता है, दो अंडरलाइन रहने पे वो टेंसर बनता है। और जो बिग आर है इसको हम लोग अब लिख देंगे R11, R12, R13, R21, R22, R23, R31, R32, R33, क्योंकि वो इसका मैट्रिक्स फॉर्म है E1, E2, E3 में, सीधा उसका जो भी कॉम्पोनेंट्स होता है जो कोफिशियंट होता है उससे बनता है। इसी को अगर हम लोग हैट में लिखते तो सारा हैट हो जाता। और E1 क्या बनेगा, एनी आइडिया व्हाट विल E1 बी? E1 जो है E1, E2, E3 में कैसा दिखेगा सर? E1 वेक्टर व्हाट विल इट लुक लाइक इन E1, E2, E3 कोऑर्डिनेट सिस्टम? 0 0 0 0, ये 1 0 0 हो जाएगा, इजंट इट? E1 को हम लोग E1, E2, E3 में ही लिख रहे हैं तो इसलिए वो 100 हो गया। तो देखो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ये चीज जो है लेफ्ट हैंड साइड में ये नहीं होगा 100, क्योंकि हम लोग इसको ये E1 टिल्डा वेक्टर है, बट राइट हैंड साइड में जो वेक्टर था वो E1 ही था, इसलिए वो 100 हो गया। तो फाइनली ये क्या बना, R11, R21, R31, which is nothing but the first column, यानी कि R मैट्रिक्स का जो फर्स्ट कॉलम है वही है E1 टिल्डा, इसका जो सेकेंड कॉलम है वही है E2 टिल्डा, और फाइनली इसका जो थर्ड कॉलम है वो है E3 टिल्डा। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग चीज है, ये बात है कि जो रोटेशन है अगर हमें वो रोटेशन निकालना हो कि वो रोटेशन मैट्रिक्स कैसा होगा, तो हमें पता है कि E1, E2, E3 को कहाँ पर ले जाना, वो E1 टिल्डा, E2 टिल्डा, E3 टिल्डा क्या है वो पता है,
तो सिंपली उन तीनों वेक्टर्स को, जो टिल्डा वेक्टर्स है उसको, उससे वो कॉलम बना दो, तो उससे हमें वो रोटेशन मैट्रिक्स मिल जाएगा। ओके, आई होप यू आर गेटिंग इट। और ये रोटेशन मैट्रिक्स है, दिस इज द मैट्रिक्स इन द E1, E2, E3 कोऑर्डिनेट सिस्टम। ओके, दैट कैन बी सेड इन एनी कोऑर्डिनेट सिस्टम का, मतलब उसका क्या मीनिंग है, मतलब हाउ इन एनी कोऑर्डिनेट सिस्टम, मतलब आर इज इन एनी कोऑर्डिनेट सिस्टम, से अगेन, लाइक व्हिच होल्स इन एनी कोऑर्डिनेट सिस्टम, कैन यू प्लीज एक्सप्लेन। अच्छा, हाँ, ये यहाँ पे ये बोलते ना, ये टेंसर इक्वेशन है। यस सर। अब ये इसमें जो भी वेक्टर्स हैं और टेंसर्स हैं, सेकंड ऑर्डर टेंसर, ये इंडिपेंडेंट ऑफ कोऑर्डिनेट सिस्टम है, तो चाहे हम लोग किसी भी कोऑर्डिनेट सिस्टम में चले जाएं, वो इक्वेशन यही रहेगा, वो इक्वेशन बदल नहीं रहा। दैट्स द मीनिंग कि ये इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ द कोऑर्डिनेट सिस्टम, इट रिमेन्स द सेम कोऑर्डिनेट सिस्टम। बट व्हेन यू स्टार्ट टू राइट इट डाउन, जब इसको कंपोनेंट फॉर्म में लिखते हैं इक्वेशन को, वो कंपोनेंट वो कोऑर्डिनेट सिस्टम से डिपेंडेंट हो जाएगा। या दैट्स व्हाट आई जस्ट मेंट। ठीक है, यस, थैंक यू। तो यहां से हमें एक और चीज, एक बहुत बढ़िया चीज पता चला कि जो रोटेशन मैट्रिक्स है उनके तीनों कॉलम्स जो हैं, दे आर नथिंग बट द कॉलम फॉर्म ऑफ E1 tilde, E2 tilde एंड E3 tilde। All right. So finally, देखो हमें we were working on that proof. तो अब हम लोग क्या कह सकते हैं, what will be REI? REI क्या हुआ, यहां से देख के क्या लगता है, what will be REI? RE1 क्या है? RE1 is the first column, और first column में का मतलब है कि जो second index है, यहाँ देखो जो भी सेकंड इंडेक्स है वो सारा वन है। RJIEI, एग्जैक्टली। तो REI इज देन, दिस इज बेसिकली RJIEJ, क्योंकि हमें ये जो RJI होगा वो ith कॉलम का होना चाहिए, इसलिए सेकंड वाला कंपोनेंट जो है वो I है। अच्छा हाँ, ऑलरेडी जे है तो जे यूज नहीं कर सकते हैं, वेरी गुड। तो हम लोग यहाँ पे कुछ और यूज करेंगे, तो लेट अस से RKIEK। इसको हम लोग डायरेक्टली भी लिख सकते थे, अभी जो हम लोगों ने देखा है इसके बिना भी लिख सकते थे इसको। तो आर को हम लोग थोड़ा एक्सपेंड करते हैं, लेट अस से RMNEM टेंसर प्रोडक्ट EN, सो दिस इज योर आर इंटू EI करना है। सो ये क्या होगा, RMNEM डेल्टा NI, व्हिच इज नथिंग बट आर, सॉरी, दैट इज इक्वल टू RMIEM, है ना, और यही चीज तो हम लोगों ने लिखा है यहाँ पे। तो ये हम लोग डायरेक्टली यहां से भी कर सकते थे, बट हम लोगों ने एक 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 थोड़ा सा और भी डिटेल होके देखा कि क्या हो रहा है। एनीवे, सो लेट अस गेट बैक हियर। सो व्हाट इज दिस देन फाइनली, लेट अस राइट इट हियर। So C tilde IJ, we just see that it is C into big R EJ dot product big R EI, and that is
एंड आर ई आई, तो अब हम लोग उसको लिखेंगे, सो सी इंटू आर ई जे फॉर एग्जाम्पल विल बी इक्वल टू आर एम जे ई एम डॉट प्रोडक्ट आर लेट अस से एल आई ई एल इजंट इट एंड दिस इज देन फाइनली आर एम जे into R L I into C E M dot product E L, है ना? यही है ना? ये देखो यहाँ पे पहले ये करना है फिर डॉट करना है. But what is this thing here? What is that thing? Can you see? Yeah. CLM exactly. अब इसको हम लोग थोड़ा सा इसको रीअरेंज करते हैं. तो ये व्हाट इज दिस टेलिंग अस इज दैट सी टिल्डा आई जे इज इक्वल टू आर एल आई आर एम जे इंटू सी एल एम. और इसको ये भी ले सकते हैं आर ट्रांसपोज आई एल इंटू सी एल एम इंटू आर एम जे. और इसको अगर हम मैट्रिक्स फॉर्म में लिखना चाहें तो ये सिंपली हो गया कि सी टिल्डा का जो मैट्रिक्स है, सॉरी ये सी का ही मैट्रिक्स है, सी का ही मैट्रिक्स है बट ई वन ई टू ई थ्री टिल्डा में है वो. That is equal to rotation का matrix transpose into C का matrix into again rotation का matrix. But right hand side में जो सारा है वो सब E1, E2, E3 में लिखा हुआ है. So this is how you can relate the components for a tensor, second order tensor. और indicial notation में वो ये है. ओके okay, तो ये देखो इसको डिराइव करने में हम लोगों ने ये यूज किया प्रॉपर्टी कि टेंसर जो है एज ए होल इज इंडिपेंडेंट ऑफ द कोऑर्डिनेट सिस्टम और उससे ये निकल के आ गया कंपोनेंट्स कैसे रिलेट होंगे. सर हाँ सर इसको ऐसे भी डिराइव कर सकते हैं कि जो सी सी आर ई जे डॉट आर ई आई लिखा हुआ है उसको अगर आर ई आई डॉट सी आर ई जे करके फिर आर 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 को आर ट्रांसपोज डॉट के उधर ले जाएंगे तो फिर आर ट्रांसपोज सी आर ई जे हो जाएगा. तो फिर उससे उससे भी हो सकता है बट वहां पर वो अभी भी टेंसर में है सब कुछ ना. यस सर टेंसर फॉर्म में प्रूव होगा. लेट मी सी व्हाट यू आर सेइंग इज So C tilde I J is C R E J dot with R E I and then you bring this R on the other side. So this becomes R C, sorry, R transpose C R E J and सॉरी ये आई है ना ई आई है. सो यहाँ पे डॉट ई आई हो गया. और अगर हम लोग इसको बोले कोई एम अ टेंसर एम देन दिस इज ऑल्सो इक्वल टू एम ई जे डॉट ई आई व्हिच इज सिंपली एम आई जे है ना. सो या दैट्स ऑल्सो अ वेरी नाइस थिंग. तो यहां से ये आ रहा है कि C tilde IJ is equal to M IJ. अगर इसको हम मैट्रिक्स में लिखें तो C का जो मैट्रिक्स फॉर्म है वो E1 E2 E3 में दैट इज इक्वल टू M का मैट्रिक्स फॉर्म बट इन E1 E सॉरी यहां पे लेफ्ट हैंड साइड में टिल्डा है.
सो दिस इज इक्वल टू एम का मैट्रिक्स फॉर्म इन ई वन ई टू ई थ्री, क्योंकि यहाँ देखो एम ई जे डॉट ई आई है ना, तो ये तो एम का मैट्रिक्स फॉर्म ई वन ई टू ई थ्री में देगा, बट एम खुद ही जो है दैट्स आर ट्रांसपोज सी आर है, और इसका मैट्रिक्स फॉर्म चाहिए ई वन ई टू ई थ्री में। So this simply means C in E1 tilde, E2 tilde, E3 tilde, that is equal to, अब देखो यहाँ तीन टेंसर से मल्टीप्लाई हो रहे हैं, और हमें पता है कि टेंसर जो मल्टीप्लाई होते हैं उसके मैट्रिक्स फॉर्म में वो सिंपली उन्हीं का जो मैट्रिक्स होता है वो मल्टीप्लाई करता है, तो इसलिए यहाँ पे ये हो गया R ट्रांसपोज C into R, और ये सबों का सबों जो है ई वन ई टू ई थ्री में होगा। सो या दैट इज, थैंक यू, दिस इज अ वेरी सिंपल प्रूफ। वाज इट विनायक? यस सर। ओके, वेरी गुड। या सो दिस इज आल्सो अ वे टू प्रूव व्हाट वी जस्ट प्रूव्ड हियर। बट बेसिकली what you see is that we have proved that C tilde ij is equal to R li R mi into C lm, ये है ना, और इनफैक्ट ये जो है ना, ये कभी कहीं कहीं पे इसको डेफिनेशन भी ले लेते हैं टेंसर का, इसी को हम लोग टेंसर का, जैसे अभी हम लोगों ने क्या डेफिनेशन लिया टेंसर का, कि टेंसर इज समथिंग विच इज इंडिपेंडेंट ऑफ कोऑर्डिनेट सिस्टम, और उसको यूज करके ये निकाला कि उसके कॉम्पोनेंट्स कैसे ट्रांसफॉर्म करते हैं। बट रिवर्स में बहुत जगह पे लोग इसी को डेफिनेशन ले लेते हैं कि टेंसर्स आर समथिंग हुज कॉम्पोनेंट्स ट्रांसफॉर्म यूजिंग दिस फॉर्मूला। सो आई जस्ट मेक दिस रिमार्क हियर। Often this is also taken to be the definition for tensor. For second order tensors. So अगर किसी भी सी को, कोई भी सी है उसको अगर टेंसर होना है तो उसका कॉम्पोनेंट जो है अगर वो इस तरीके से ट्रांसफॉर्म हो रहा है देन इट इज अ टेंसर। सो दैट्स अ प्रूफ दैट इट इज अ टेंसर। आई मीन एज पर द डेफिनेशन इट बिकम्स अ टेंसर। सो इनफैक्ट ये जो डेफिनेशन है ना, ये nth ऑर्डर टेंसर के लिए भी चलता है। nth ऑर्डर उसमें क्या करते हैं कि सिंपली जैसे मान लो ये हो C tilde का I1, I2, I3 up to IN तक है, सो दैट इज गोइंग टू बी इक्वल टू R J1 R, सॉरी ये आई जस्ट एक्सप्लेन इट, लेट मी राइट इट डाउन, R J1 I1 R J2 I2 R J3 I3 R JN IN into C J1 to JN. So this is for nth order tensor. तो ये मैंने क्या लिखा, I'll just explain to you. तो इस फॉर्मूला में देखो क्या हो रहा है, यहाँ लुक एट दिस फॉर्मूला, यहाँ जो आई जे है वो यहाँ पे राइट में है, सो दिस इज जे बाय द वे, आई मेड अ मिस्टेक हियर, दिस इज जे, सो आई जो है यहाँ फर्स्ट वाले के राइट में है, सेकंड इंडेक्स है, लेफ्ट का जो इंडेक्स है आई जे वो रोटेशन वाले में उसका सेकेंड इंडेक्स है आई जे, और ये जो एल एम है वो इसका फर्स्ट इंडेक्स है। So, वही चीज यहाँ पे किया है,
लेफ्ट में जो इंडेक्स है आई वन आई टू आई थ्री से आई एन, ये जो एन इंडेक्स है ये रोटेशन के यहाँ पर राइट में है ना, और यहाँ ये जो जे है इधर वाला वो सब इधर इसके लेफ्ट में है एज इट इज हियर. सो दिस इज, सो अगर हमें प्रूव करना है कि अगर कोई nth ऑर्डर टेंसर दिया हुआ है, nth ऑर्डर एंटिटी दिया हुआ है और हमें प्रूव करना है कि वो टेंसर है या नहीं है, तो हम ये चीज देखेंगे. अगर ये प्रूव हो जाता है तो वो टेंसर बन गया. और टेंसर होना बस यही चीज है कि इट हैज टू बी इंडिपेंडेंट ऑफ द कोऑर्डिनेट सिस्टम. सो इफ इट इज ओबेइंग दिस ट्रांसफॉर्मेशन लॉ देन इट विल इंडिपेंडेंट, इट विल ऑटोमेटिकली बिकम इंडिपेंडेंट ऑफ द कोऑर्डिनेट सिस्टम. तो ये देखो, ये एक थोड़ा सा मैथमेटिकल टाइप का डेफिनेशन है कि अगर कोई भी एंटिटी इस ट्रांसफॉर्मेशन लॉ को ओबे कर रहा है तो उसको हम लोग टेंसर बोलेंगे. और फिजिकल डेफिनेशन ये हो गया कि अगर एंटिटी जो है कोऑर्डिनेट सिस्टम के इंडिपेंडेंट में है तो वो टेंसर हो गया. तो फिजिकल डेफिनेशन जो है काफी आसान है, उसको यूज करके तुमने ये मैथमेटिकल डेफिनेशन अभी प्रूव किया. और मैथमेटिकल से तुम फिजिक्स में भी आ सकते हो कि अगर ये हो रहा है तो वो इंडिपेंडेंट ऑफ द कोऑर्डिनेट सिस्टम हो गया. आई होप यू आर नॉट कंफ्यूज्ड. इज इट ओके विद एवरीवन? यस सर, इट्स ओके. ऑल राइट. सो दिस इज अबाउट द ट्रांसफॉर्मेशन. I think there are some more things, of course, in this chapter 3. So let me also discuss that. So this is from chapter 3, by the way, okay? This is from chapter 3. What we discussed today is from chapter 3. So isme ek aur section hai, scalar valued functions. और स्केलर फंक्शंस ऑफ लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन. अभी तो हम लोगों ने पढ़ा था ना कि फंक्शन ऑफ सिंगल वेरिएबल और फंक्शन ऑफ मल्टीपल वेरिएबल. सो हियर वी आर टॉकिंग अबाउट स्केलर फंक्शन ऑफ लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन इटसेल्फ. उसका क्या मीनिंग है? जैसे मान लो कोई फंक्शन फाई है एंड इट डिपेंड्स ऑन द ट्रांसफॉर्मेशन ए. सो इट्स अ न्यू थिंग, इट्स काइंड ऑफ अ न्यू थिंग, इजंट इट? सो इसका सिंपली मतलब है कि फाई जो है इट इज डिपेंडिंग ऑन द कंपोनेंट्स. उसके जो भी एन स्क्वायर कंपोनेंट्स है उस पर डिपेंड कर रहा है. अगर 3/3 है तो उसमें 9 कॉम्पोनेंट्स हो गए. बट दिस फंक्शन कुड बी सच दैट ऑल्दो इट इज डिपेंडिंग ऑन द कॉम्पोनेंट्स बट इट्स फाइनली जो इसका रिजल्ट है वो कॉम्पोनेंट पे रिजल्ट डिपेंड नहीं कर रहा है. लेट मी रिपीट दिस. तो इसका जो देखो, ऑल्दो इसके आर्गुमेंट में कॉम्पोनेंट्स हैं बट इसका जो रिजल्ट है वो कॉम्पोनेंट पे डिपेंड नहीं कर रहा है. सो आई विल जस्ट राइट हियर, देयर आर टू पॉसिबिलिटीज हियर. वन, आउटकम डिपेंड्स ऑन द कॉम्पोनेंट. एंड दूसरा है कि आउटकम इज इंडिपेंडेंट ऑफ द कॉम्पोनेंट. सो इस वाले में ये आ गया कि जैसे हम लोग phi ऑफ a बोल रहे हैं ना, तो इसका मतलब है कि phi ऑफ a11 से लेके a nn तक जो गए
this will not be equal to phi of a11 tilde से लेके a n n tilde. अगर दूसरे कोऑर्डिनेट सिस्टम में वो कंपोनेंट लेके इसमें डालते हैं इस फंक्शन में, तो वो कुछ और दे दे रहा है. सो एक एक तो ऐसा फंक्शन हो सकता है. दूसरा फंक्शन है जो कि इस टाइप का है, सेकंड केस जो है उसमें ये है कि phi of a11 से लेके ann तक जो है इट्स इक्वल टू phi of a11 tilde से लेके ann. सो इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ दोज कॉम्पोनेंट्स. और इस केस में ना जब वो इंडिपेंडेंट होता है कॉम्पोनेंट का, तब हम लोग सिंपली बोलते हैं फाई इज डिपेंडिंग ऑन दी टेंसर इटसेल्फ, क्योंकि टेंसर जो है वो इंडिपेंडेंट ऑफ कोऑर्डिनेट सिस्टम होता है. तो इससे सिर्फ इतना ही लिखने से पता चल जाता है कि इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ कोऑर्डिनेट सिस्टम. सो बेसिकली तो इस वाला जो केस है, ये वाला जो केस है, इसके लिए हमें फाई ऑफ ए तो लिखेंगे ही, इसके साथ साथ ये भी बताना पड़ेगा, कुछ कोऑर्डिनेट सिस्टम अटैच करके भी रखना पड़ेगा ताकि ये बता पाए कि ये एक पार्टिकुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम का फंक्शन है. तो यहां पर इस केस में एक ये वाला है और दूसरा ये जो है वो है phi of a कॉमा e1 tilde e2 tilde से लेके en. ओके, तो इस जब हम लोग कोऑर्डिनेट सिस्टम का भी फंक्शन के आर्गुमेंट में कोऑर्डिनेट सिस्टम को भी डाल दे रहे हैं, तो उससे ये होता है कि इट इज आल्सो डिपेंडेंट ऑन द कोऑर्डिनेट सिस्टम. बट जब हम लोग फंक्शन को बिना कोऑर्डिनेट सिस्टम का लिख रहे हैं, तो इसका मतलब है कि ये इंडिपेंडेंट ऑफ कोऑर्डिनेट सिस्टम. एंड देयर आर सेवरल फंक्शंस व्हिच आर इंडिपेंडेंट ऑफ कोऑर्डिनेट सिस्टम. लेट अस एक्सप्लोर सम ऑफ देम. फॉर एग्जांपल डिटरमिनेंट की ही बात करते हैं, ठीक है. डिटरमिनेंट ऑफ ए. नाउ इज दिस इंडिपेंडेंट ऑफ कोऑर्डिनेट सिस्टम और इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ कोऑर्डिनेट सिस्टम. तो हम लोगों ने अभी तुरंत देखा ना कि ए ए टेंसर जो है वो टिल्डा कोऑर्डिनेट सिस्टम में जो इसका मैट्रिक्स फॉर्म है दैट इज सिंपली R transpose into A in E1, E2, E3. Well, सारा का सारा इधर E1, E2, E3 में ही है, into R. Okay. Now let us see what is the determinant of this this thing. So what will be determinant of A expressed in E1 tilde E2 tilde, E3 tilde, ये क्या होगा? So इसमें हम लोग सिंपली जो भी इसका डेफिनेशन है वो लिख देंगे यहाँ पे. सो सो व्हाट वी गेट हियर इज R ट्रांसपोज इनटू A इनटू R, है ना? बट हमें पता है कि डिटरमिनेंट ऑफ प्रोडक्ट ऑफ मैट्रिसेस इज सेम एज प्रोडक्ट ऑफ डिटरमिनेंट ऑफ द मैट्रिसेस. तो ये हो गया डिटरमिनेंट ऑफ R ट्रांसपोज इनटू डिटरमिनेंट ऑफ A इनटू डिटरमिनेंट ऑफ R, राइट? बट डिटरमिनेंट ऑफ R जो वन है, so this finally becomes same as determinant of A. So do you see that determinant of A expressed in tilde coordinate system is same as determinant of A expressed in E1, E2, E3 coordinate system?
ये जो है E1, E2, E3 में है, यानी कि डिटरमिनेंट एक ऐसा प्रॉपर्टी है जो कि हर कोऑर्डिनेट सिस्टम में सेम आ रहा है. सो व्हेनेवर, सो दैट मींस वी कैन सिंपली राइट डिटरमिनेंट जस्ट विद ए विदाउट राइटिंग द कोऑर्डिनेट सिस्टम हियर, एंड दैट विल मीन दैट इट इज एन इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट सिस्टम. Similarly, if there is something like trace of A, जिसको हम लोग इससे लिखते TR of A, TR for trace. So ये जो है simply होता है AII, जो भी diagonal पे है उसको हम लोग sum कर देते हैं A11 plus A22 plus A33. What will be A tilde II? Let us try to see what will be A tilde II. तो उसके लिए हम लोग A tilde IJ का फॉर्मूला लिखते हैं. So A tilde IJ, we just proved that it is equal to R into MI into R into NJ into AMN. ये प्रूव किया ना. So what is then A tilde II? J के जगह पे I डाल देना है. So this is R M I into R N I into A M N. Now concentrate on this number R M I into R N I. What is this? Can you guess what is this? Delta M N. This is delta M N. And why it is delta M N? क्योंकि rotation का जो रोज होता है दे आर ऑर्थोनॉर्मल. ये देखो दिस इज एमएथ रो एंड दिस इज एनएथ रो. सो रोटेशन मैट्रिक्स का रोज आपस में एक दूसरे के परपेंडिकुलर होता है और सब कॉलम्स भी आपस में एक दूसरे के परपेंडिकुलर होता है. सो देयरफॉर दिस बिकम्स डेल्टा एम एन ए एम एन which is same as AMN. We have proved किया कि A tilde II is equal to AMN. So trace जो है A tilde का वही है जो A का है. इसलिए trace of A जो है that is also independent of the coordinate system. Okay, I hope you are getting something. So likewise, there are several properties of a matrix या of a tensor which is independent of the coordinate system. For example, जो भी आइगन वैल्यूज हैं टेंसर के वो सारे कोऑर्डिनेट सिस्टम के इंडिपेंडेंट होते हैं, वो भी आसानी से प्रूव कर सकते हैं. सो आई थिंक दैट इज इट अबाउट दिस चैप्टर 3 जो है यहीं पर खत्म हो गया. ओके so maybe we then so I'll suggest that you know you go through examples of chapter 3. देखो हम मैं नहीं करा रहा हूँ तो तुम्हें जो है बिल्कुल करना है ये. Sir. जो भी एक्सपर्ट बनना चाहते हैं एडवांस थ्योरी ऑफ इलास्टिसिटी में या कंटिन्यूम मैकेनिक्स में या सॉलिड मैकेनिक्स में, उनको ये सारा करना चाहिए. अगर नहीं करोगे तो फिर एक्सपर्ट नहीं बन पाओगे. एंड आई वॉन्ट बी एबल टू टीच ऑल ऑफ देम क्योंकि देखो ऑलरेडी 5 लेक्चर हो चुका है, मैं अभी यहीं पर हूँ और अभी भी थोड़ा सा बचा हुआ है जो मैथमेटिक्स का पार्ट है. या somebody is asking something? Yes, sir. So, the first thing that we did regarding the a rotation of one orthonormal triad into another, and we saw that the rotation matrix was coming out to be rotation tensor was coming out to be orthogonal tensor. Yes. So I had seen a question similar to this in Math Stack Exchange, which said that orthogonal matrices are considered to be generalizations of rotation and reflection. Orthogonal. Yes, sir. Orthogonal matrices are considered to be generalization of rotations and reflections. That is true. Why is that? क्योंकि देखो
आर ट्रांसपोज इनटू आर इक्वल टू आइडेंटिटी आइडेंटिटी जो है दिस इज ओनली टेलिंग दैट इट्स एन ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स। जब हम लोग डिटर्मिनेंट को भी वन कर दें, सेकेंड कंडीशन वो भी लगाते हैं कि डिटर्मिनेंट वन है तभी वो रोटेशन बनता है। अगर आर ट्रांसपोज आर आइडेंटिटी है तो उसका डिटर्मिनेंट जो है वन भी हो सकता है और माइनस वन भी हो सकता है। वन है तो रोटेशन हुआ और माइनस वन है तो रिफ्लेक्शन हुआ। सिर्फ अगर मैट्रिक्स सिर्फ ऐसा है कि आर ट्रांसपोज आर से आइडेंटिटी मिल रहा है तो उसको हम लोग ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स बोलते हैं। और अगर ये डिटरमिनेंट वन है तो हम लोग उसको बोलते हैं प्रॉपर, और वी जस्ट से इट्स रोटेशन मैट्रिक्स। अगर माइनस है उसको बोलते हैं रिफ्लेक्शन मैट्रिक्स। इसीलिए ऑर्थोगोनल जो है जनरलाइजेशन है क्योंकि उसके अंदर में रोटेशन भी है और रिफ्लेक्शन भी है। ओके, वी कैन गेट ओनली दीस टू ट्रांसफॉर्मेशन यूजिंग ऑर्थोगोनल। यस, ओनली दीस टू, दैट इज ट्रू, क्योंकि उसका डिटरमिनेंट जो है प्लस वन या माइनस वन ही हो सकता है। प्लस वन है तो रोटेशन हो गया, अगर माइनस वन है तो वो रिफ्लेक्शन हो गया। सिर्फ यही दो चीज मिलेगा। स्केलिंग जस्ट रोटेशन और रिफ्लेक्शन। Sorry, there is no, there is nothing between them. उसके बीच में कुछ भी नहीं है, या तो रोटेशन होगा या रिफ्लेक्शन होगा। ओके,